नमस्कार मित्रों, आज मैं उन लोगों को बताऊंगा जिन लोगों को सांस की समस्या है या खांसी की समस्या है, एसिडिटी की समस्या है। तो उन लोगों को क्या करना है, जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये दालचीनी है। हाँ दोस्तों, ये सगार वाली दालचीनी असली वाली दालचीनी होती है। इस तरह की आप देख सकते हैं, इस तरह की दालचीनी होती है। तो करना क्या, इसका आप पाउडर बना लें। हाँ दोस्तों, पाउडर बनाने पर आपको करना क्या है, जिन लोगों को सांस की समस्या है, खांसी की समस्या है, तो आपको एक चुटकी, हाँ दोस्तों, दालचीनी का पाउडर ले लें और आप एक चम्मच शहद मिलाकर यदि आप 15-20 दिन तक इसका सेवन करते हैं तो आपको श्वास की समस्या और खांसी की समस्या से आपको निजात मिल जाएगी। क्योंकि ये काफी मात्रा में दालचीनी गर्म होती है और जिन लोगों को एसिडिटी की समस्या है वो भी एक चुटकी से भी कम इसका आप उपयोग करेंगे शहद के साथ में, तब यह काम करेगा। तो उन लोगों को एसिडिटी में भी इसका उपयोग कर सकते हैं।